दोस्तों आज हम लोग जुपिटर की आवाज को सुने। जुपिटर पर भेजा गया नासा का जून मिशन अब शक्तिशाली मैग्नेटिक फील्ड को पार कर ग्रह पर पहुंचा। वहां रिकॉर्ड किए गए रेडियो सिग्नल को जब साउंड वेव में कन्वर्ट करने में हमें लाइटनिंग और कड़कड़ाहट की आवाज सुनाई देती है। जुपिटर में घुसने के बाद सबसे पहले वहां पे झटके को महसूस किया गया, जिसके वजह से भारी ट्रिबोलियन से गुजरना पड़ा। जुपिटर पर आने वाले सूर्य के चार्ज पार्टिकल को प्लाज्मा सिग्नल में पकड़कर इसे भेजा। जब इन सभी सिग्नल को जब हम साउंड में बदलते हैं तो अजीब डरावने और गरजने जैसी आवाज आते हैं। जुपिटर की साउंड आप सुन सकते हैं। आकार में बड़ा होने की वजह से जुपिटर की साउंड में काफी नॉइस पाए जाते हैं।